نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين وأن المساجد لله اور بے شک مسجدیں اللہ کے لیے ہیں فلا تدعوا مع الله احدا تو نہ تم پکارو اللہ کے ساتھ کسی ایک کو بھی. اب یہ بات کیوں آئی کہ جنات نے جب اسلام قبول کر لیا اس کے بعد وہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, انہوں نے کہا ہمارے لیے تو بڑا مشکل ہو جائے گا کہ اگر ہم آپ کے پاس نماز پڑھنے کے لیے آئیں ہمیشہ اور ہم کیسے آئیں گے ہر بار, ہم اتنی دور رہتے ہیں. تو فرمایا مساجد تو ہیں وہ اللہ کے لیے. الحمدللہ رب العالمین علی کل حال مساجد اللہ کے لیے ہیں, جہاں پہ بھی ہوگے جس مسجد میں بھی چلے جاؤ وہاں پہ بھی عبادت ہو سکتی ہے, اس میں سب مسجدوں میں اللہ ہی کا نام لیا جائے گا, اس کے لیے خاص نہیں آنے کی ضرورت. دوسرا عمومی معنی اس کا کیا ہے, دیکھیں ہر ایک آیت کا ایک خاص کانٹیکسٹ ہوتا ہے اس میں بھی بات ہوتی ہے اور عمومی معنی بھی ہوتا ہے. عمومی معنی کیا ہے کہ ہر مسجد میں, مسجد اللہ کا گھر ہے اللہ کے لیے ہے, اس میں اللہ ہی کا ذکر ہونا چاہیے اور ادھر ادھر کی باتیں فن ٹائم پارٹی ٹائم یہ مسجدوں میں نہیں ہونا چاہیے, گپ شپ مسجدوں میں نہیں ہونی چاہیے. مسجد کا ادب ہوتا ہے, مسجد کا لحاظ ہوتا ہے اور مسجدوں میں نہ ہی کہ کوئی اور ذکر بلند ہونے چاہیے نہ کسی اور کو پکارا جانا چاہیے, صرف اللہ ہی کو پکارو مسجد میں. مسجد کے آداب میں کون سی چیز ہے جو ہمیں تو خاص طور پہ عورتوں کو اس چیز کا بہت دھیان رکھنا چاہیے کہ جب مسجد میں جانا ہے تو کیسے جانا ہے ہم نے. تو ایک تو ویسے ہی سب کے لیے یہ ہے کہ جب مسجد میں جائیں تو مکمل لباس پہن کے جائیں, مطلب صاف ستھرا لباس ہونا چاہیے, خوشبودار لباس پہنے مرد, عمدہ لباس پہنے. لیکن اور بھی آداب ہیں, آپ کو پتا ہے مسجد میں داخل ہوتے وقت بھی دایاں پاؤں اندر رکھنا چاہیے, نکلتے وقت بایاں پاؤں پہلے باہر نکالنا چاہیے, دعا بھی کرنی چاہیے جب آپ مسجد میں داخل ہوتے ہیں, بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ, اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک, یہ دعا بھی کرنی چاہیے. اسی طرح مسجد کا ادب یہ بھی ہے کہ مسجد میں جائیں تو وہاں پر آپ دو رکعت تحیات المسجد پڑھیں. کچا لہسن کھا کے یا کچی پیاز کھا کے مسجد میں نہیں آئیں کہ سمیل آئے منہ سے, اس سے فرشتے اریٹیٹ ہوتے ہیں, وہاں پہ فرشتے بھی موجود ہوتے ہیں. گردنیں نہیں پھلانگنی چاہیے آگے جانے کے لیے, اگر لوگوں کے اوپر سے ٹاپتے پھلانگتے پہنچے آگے. اور جس وقت آپ مسجد کے اندر ہوں اگر اذان ہو جاتی ہے تو اگر کوئی شرعی عذر ہے وہ الگ بات ہے, لیکن ادر وائز وہاں سے جانا نہیں چاہیے بغیر نماز پڑھے ہوئے. لیکن عورتوں کے لیے تو زیادہ یہ ضروری ہے کہ جب وہ مسجد جائیں تو اپنے لباس کا خیال رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں فرمایا مسجد جانے سے, لیکن جب جانا ہے تو پھر واقعی اس کے ادب جو مسجد کے ہیں وہ تمام آداب جو تمام شرائط جو ہیں پوری کر کے جائیں. عورتوں اگر مسجدوں میں خوشبو لگا کے جائیں یا ایسے اٹریکٹیو کپڑے پہن کے جائیں یا اوپر آپ نے کوئی بڑی چادر نہیں لی ہوئی, ابایا ہی نہیں لیا ہوا, تو مردوں کے لیے ایک اٹریکشن ہو سکتی ہے, وہ اللہ کے ذکر کی جگہ ہیں, ان کو فتنے کی جگہ نہ بنائیں. اگر آپ نہیں لے سکتے ایسا لباس تو پھر آپ گھر میں ہی نماز پڑھیے. آپ ویسے بھی عورتوں کے لیے ضروری نہیں ہے جانا, آگے کو انشاءاللہ تعالی رمضان آ رہا ہے تو ہم مسجد میں جایا کریں گے تو پراپر حجاب کے ساتھ جائیں, بلکہ جتنا کہیں اور آپ کرتے ہیں اس سے بھی زیادہ اہتمام کریں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ نہ ہو کہ ثواب کماتے کماتے الٹا گناہ لے کر آ جائے. کیونکہ جتنی نظریں پڑیں گی کہ جیسے جس حلیے میں بھی آپ گئے ہیں جتنی نظریں اٹھیں ان سب کا گناہ بھی اس عورت کے اوپر ہے. اس عورت کو دیکھنا چاہیے کہ میں کیسا لباس پہن کے جا رہی ہوں, ابائے بھی ایسے ٹائٹ تو نہیں ہے کہ اس سے چیسٹ نمایاں ہو رہا ہو, اتنا چھوٹا حجاب تو نہیں ہے کہ وہ اوپر گردن کے ساتھ لگا ہے.
ऐसी हरकतें या हॉल्स में खड़े होकर हंस रहे हैं, बातें कर रहे हैं कि जो गुजरने वाले हैं वो अल्लाह का नाम लेने आए हैं वहां। ये खेल तमाशों की जगह नहीं है मस्जिदें। इवन यहां तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया है, अगर किसी की कोई चीज गुम हो जाए तो वो मस्जिदों में ऐलान ना कराए कि ये फलां की चीज गुम हो गई है। वो क्यों? इसलिए कि मस्जिदें तो अल्लाह का जिक्र करने की जगह है, वहां पे इस तरह लॉस्ट एंड फाउंड की ऐलान शुरू हो जाए तो ये बिल्कुल गलत बात है। हाँ, एक आप सेक्शन बना सकते हैं, एक जगह रख सकते हैं लॉस्ट एंड फाउंड की, लोग वहां पे लाके चीज रख दें, वहां से उठा लें अपनी चीज, लेकिन ऐलान ना करो किसी का बच्चा गुम हो गया, किसी की चाबियां गुम हो गई, चलो जी माइक माइक पे अनाउंस कर दें उनको, कहें। ये नहीं करना चाहिए। और मस्जिदें तिजारत करने की जगह नहीं है, खरीदो फरोख्त की जगह नहीं है। लोग वहां पे अपने स्टॉल्स लगा लेते हैं, एक दिन आप मस्जिद में जाओ तो मस्जिद है, दूसरे दिन जाओ तो वहां पे बाजार लगा हुआ। ये क्या क्या मस्जिदों का हम तकद्दुस करते हैं? तो ये मस्जिदें खेल तमाशों और मेलों ठेलों की जगह नहीं होती। यहाँ तो वो मस्जिद है नहीं, तो फिर मस्जिद कहे ही ना उसको, फिर बस कहे कोई सेंटर है, इस्लामिक सेंटर है, बस ठीक है, उसके अंदर नमाज भी हो जाते। मगर आप मस्जिद किसी जगह को कह देते हैं ना कि ये मस्जिद है, उसको इसी नियत के साथ बनाया जाता है, इसी नियत के साथ उसको वहां पे मेंटेन किया जाता है, तो फिर उसका तकद्दुस है, उसका अदब है, फिर वो आम जगह नहीं रहती कि किसी को रेंट आउट कर दिया हॉल, एक दिन वो बैठ गया वहां पे बाजार लगा के, ये नहीं कर सकते। तो मस्जिदों का एहतराम लाजिम है, और सबसे बड़ा इसका एहतराम यह है कि वहां पे अल्लाह के सिवा किसी का नाम ना बुलंद किया जाए। और अल्लाह ताला का नाम बुलंद करने का मतलब है कि किसी को अल्लाह के साथ वहां पे शरीक ना किया जाए, किसी की और की वहां पे बात ना की जाए। तो हमारे यहां क्या होता है, जो हमारे यहां मस्जिदें हैं, बहुत सारी मस्जिदों में या तो कब्रें बना दी जाती हैं, या कब्रें होती हैं और उनके ऊपर मस्जिद बना दी जाती है। फिर वहां पे क्या होता है, हर जगह में आपने देखा होगा, कहीं अब्दुल्ला शाह गाजी का मज़ार, कहीं पे अल्लाह ताला माफ करे दाता साहब नहीं कहना चाहिए, मगर इस नाम से मशहूर हजरत अली हजवेरी हैं, तो इस नाम से मशहूर के दाता साहब का मज़ार, वहीं पे मस्जिदें, और वहां पे लोग खास तौर पे जाते हैं दूर दूर से, क्योंकि वहां जाके हम नमाज पढ़ें, कि शायद उनको होता कि ये उनकी मस्जिद है और यहाँ पे पढ़ने का ज्यादा सवाब है, या ऐसे कोई बात। हालांकि ना मस्जिद के अंदर कब्र बनाई जा सकती, ना कब्र के ऊपर मस्जिद बनाई जा सकती। मस्जिद सिर्फ अल्लाह का घर है, वहां पे किसी की कब्र नहीं होनी चाहिए। इसी तरह बाज लोग अपने वालदैन की कब्रों के ऊपर मस्जिद बना लेते हैं कि जी लोग आएंगे यहाँ पे, चलो दुआ भी कर जाएंगे इनके लिए। ये बिल्कुल जायज नहीं है। मस्जिद बिल्कुल सेपरेट होनी चाहिए। और बाज जगहों पे तो ये हाल है कि उन्होंने मस्जिदों में कब्रें इस तरह बनाई हुई कि कब्र सामने आ जाती है और वो ही किबला का रुख है। पता नहीं लोग सज्दे कब्र को कर रहे होते हैं या किबले की तरफ मुंह किया। तो किसी और का नाम बुलंद नहीं किया जा सकता, किसी और को नहीं पुकारा जा सकता। फिर भी वहां पर अगर या अली के नारे लग रहे हों, या शेख अब्दुल कादिर जेलानी की बातें हो रही हों, या ऐसे कहा जा रहा हो, किसको पुकारना हो क्या? वो अन्नहु लम्मा कामा, और बेशक वो लम्मा जब कामा खड़ा हुआ अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा, यदाऊ के पुकारे उसको, खैदु करीब थे वो, या कूनून अलैहि लिबादा, वो हो जाए उस पर ग्रोह ग्रोह। अब इसके दो माने मुफस्सिरीन ने किए। देखिए ये आयतें अगर आप सिर्फ तर्जुमा पढ़ लेना तो आपको समझ नहीं आएंगी कि क्या कहा जा रहा है, क्या बात हो रही है, कहाँ पे जिन्नों की बात खत्म हुई, कहाँ दूसरी बात शुरू हो गई। इसीलिए क्लास में बैठकर सही से तालीम लेना ये जरूरी होता है। यहाँ हम कह देते हैं हमें तर्जुमे तो हमने बहुत पढ़े हैं, यहाँ पे देखें इस आयत में कैसे समझ में आएगा कि क्या बात है। अब दो माने इसमें क्या है, एक माना ये कि जब खड़े हुए अल्लाह का बंदा कौन, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुकारे उसको, यानी नमाज के लिए पुकारे, करीब थे वो कि हो जाएं उस पर, या ग्रो दर ग्रो, या जत्थे
यानी जब वो खड़े होते हैं अल्लाह को पुकारने के लिए, नमाज है या नहीं नमाज, लेकिन अल्लाह को पुकारने के लिए जब वो खड़े होते हैं तो करीब है कि वो सब ऊपर इनके उमंड आए। एक माना जो है वो ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते हैं कुरान पढ़ते हैं तो जिन्नों का हाल ये है कि वो उमंड आए आपके ऊपर, जैसे मैंने आपको हदीस शुरू के अंदर सुनाई कि इतने जिन्नात आ गए थे कि एक रिवायत में आता है कि कोई यानी 70,000 के करीब जिन्नात थे जो वहां थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेरे हुए थे और आपसे कुरान सुन रहे थे, इतना उनको शौक था कुरान सुनने का। और दूसरा मुफस्सिरीन ने इसका माना ये बयान किया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते थे, अब ये मक्की दौर की आयात है ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते थे तो मुशरिकीन का हाल ये था कि वो आपके ऊपर चढ़ दौड़े किसी तरह, जत्थे बना के आपके खिलाफ ऐसे थे वो। और इसमें यहां पर नबी अलैहिस्सलाम को अब्दुल्लाह कहा गया है और बहुत जगह कुरान पाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दी कहा गया है। और इसमें एक इंसान के लिए ऑनर है कि वो अल्लाह का अब्द बन जाए, ये इंसानियत की बहुत बुलंदी है, बहुत ऊंचा मकाम है। वैसे किसी का गुलाम होना, आपको पता है ये तो बड़ी बुरी बात समझी जाती है क्योंकि वो इंसानों के गुलाम होते हैं, ये बड़ी कमजोरी और जिल्लत की बात समझी जाती है। लेकिन जब एक इंसान अल्लाह का गुलाम बनता है तो ये बहुत बुलंदी है उसके लिए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मकाम अल्लाह ताला ने अता फरमाया है। और जितना भी इंसान बुलंद हो जाए वो अल्लाह का अब्द ही रहता है, अल्लाह के बराबर नहीं आ जाता। अस्तग़फिरुल्लाह, यानी बाज लोग इसको भी तौहीन समझते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा क्यों कह दिया, नहीं, वो जितने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर मकाम इंसानों में तो किसी इंसान का नहीं है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अब्द हैं, वो बंदे हैं अल्लाह के, तो फिर आप देखें इसी के अंदर बड़ाई है ना इंसान की, ये वो गुलाम बन के रहे अल्लाह का। और देखें इंसानों के तो जब गुलाम कोई होता है तो वो जो गुलाम होता है वो मालिक के काम करता है, मालिक को फायदा होता है गुलाम से, राइट, गुलाम को नहीं फायदा हो रहा था मालिक से, मालिक को फायदा हो रहा था गुलाम से। लेकिन जब इंसान अल्लाह की गुलामी करता है तो अल्लाह को कोई फायदा नहीं है इसकी गुलामी का, मगर ये गुलाम खुद फायदा उठाता है, इस गुलाम को फायदा है, अल्लाह को कोई फायदा नहीं है, ये फर्क है इस गुलामी में। तो ये गुलामी तो ऑनर है, अल्लाह का गुलाम कोई बन जाए, हम तो छुड़ा छुड़ा के पीछा जाते हैं ना कि हम तो दूर भागे, लेकिन जो गुलामी में आ जाता है उसके दर्जे ऊपर हो जाते हैं। कुल इन्नमा अदउ रब्बी वला उशरिकु बिही अहदा, ए नबी आप कह दें इनसे कि बेशक मैं तो पुकारता हूं अपने रब को ही और मैं उसके साथ किसी एक को भी शरीक नहीं करता। यानी क्या मतलब कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी तौहीद का पैगाम दे दें और मैं किसी एक को भी नहीं शरीक करता, किसी एक को भी। यानी शिर्क के जो अकबर है वो तो दूर की बात, शिर्क के असगर भी नहीं, शिर्क के खफी भी नहीं, और वो क्या होती है, रियाकारी, दिखावा। हर इंसान समझता है ना कि मैं देखूं कि मैं, मेरे अंदर रियाकारी तो नहीं है, तो देखें कि आप किन कामों में ज्यादा दिलचस्पी लेते हैं, किन को ज्यादा दिल लगा के करते हैं, वो जो सबको नजर आने हैं या जो सिर्फ किसी को भी नहीं पता अल्लाह को ही पता है, किन की तरफ शौक ज्यादा होता है, किन की खुशी ज्यादा होती है, किन में आप मेहनत ज्यादा करते हैं, वो जो सबको नजर आना है, रिजल्ट है, मार्क्स हैं वो, या ये तो किसी ने देखना ही नहीं, इसको छोड़ो, ये तो सबको पता चलेगा, इसका तो अवार्ड मिलेगा, इसका तो नाम होगा, इस वक्त तो मुझे कोई ओहदा मिलेगा, सब में वाहवाह होगी, उनके पीछे ज्यादा जाते हैं। यहाँ जो प्राइवेट काम है बिल्कुल, जिनका किसी को भी नहीं पता। हजरत उमर की दुआ है ना, उनकी दुआ बड़ी एक खूबसूरत दुआ है जो वो मांगा करते थे, और इसी सिलसिले के अंदर ये जो रियाकारी की बात है इसके अंदर भी बहुत हमें, अगर कोई हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला से दुआ हम करें कि अल्लाह ताला हमारे अमल को भी
खालिस कर दे अपने लिए, तो ये दुआ मांगा करें। हजरत उमर वाली, अल्लाहुम्मा जाल आमली कुल्लहु सालिहन, अल्लाह मेरे सारे अमल को साले कर दे, नेक बना दे, मेरे सारे अमल नेक हो जाए। वजअलहु, और बना दे ली वजही का, अपने चेहरे की खातिर, खालिसन खालिस करके। वला तजहल, और ना तू करना ली अहदिन, किसी एक के लिए भी, फी ही इसमें यानी इस अमल में, शई अन कोई हिस्सा, जरा सा भी हिस्सा किसी और के लिए ना हो। किसी और के लिए भी हिस्से खुद ही हो जाते हैं ना, कोई हिस्सा लोगों के लिए हो जाता है हमारे अमल में से कि लोग देखेंगे, कोई हिस्सा शैतान के लिए हो जाता है, कोई हिस्सा किसी के लिए, कोई किसी के लिए, पता नहीं कोई अमल हमारा बचता भी है कि नहीं, कि जो खाले सिर्फ अल्लाह की खातिर हो और उसमें किसी का भी हिस्सा ना हो। तो ये दुआ इस सिलसिले में बहुत अच्छी है कि इंसान अपने आप को रियाकारी से बचाने के लिए दुआ करता है। तो वला उश्री को भी आहदा, किसी एक को भी नहीं, किसी को भी नहीं, ना लोगों को, ना अपने नफ्स को, ना किसी अपनी औलाद को, कोई ना दौलत को, किसी एक को भी नहीं शरीक करना। क्योंकि शिर्क ना बहुत तरह का होता है, सिर्फ बुतों के आगे झुक जाना इसको ना समझेंगे ये शिर्क है, बाकी भी बहुत तरह के शिर्क है। किसी ने किसी को खुदा बनाया हुआ, किसी ने किसी को खुदा बनाया, इंसान का इला कौन होता है बताएं, इला कौन होता है इंसान का? एक बात से याद रखेंगे ना, तो ये नहीं आप सिर्फ कह सकते जिससे वो दुआ मांगता है, जिससे वो, ये नहीं कह सकते सिर्फ। तो इंसान का इला वो होता है जो टॉप प्रायोरिटी पे होता है उसकी जिंदगी में, जिससे आगे कोई नहीं है, ये है उसका इला। अब वो सिर्फ अल्लाह ताला को होना चाहिए, उससे आगे कोई भी ना हो, अगर उससे आगे कोई है तो उसी को इला बनाएगा। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك